अयो चिकन बड़ा मस्त होता जी। मेरा दोस्त चिकन बना रहा और मैं चिकन चोरी करके खाऊंगा। यहाँ पे मैं फंस चुका हूँ। ये कैट तो शेर की तरह शिकार कर रहा है। आइए देखते हैं, फिर से दोबारा हम ट्राई करेंगे। और इस बार हमको जाना कहाँ से है, तो यहाँ से करंट भी है ऊपर, देख सकते हैं आप। और यहाँ से हम नीचे करेंगे तो इसके सर में सट जाएगा। तो हम खिड़की के ऊपर से करते हैं चोरी। अब यहाँ से हो जाना चाहिए और ये हो गया। वाह, बड़ा टेस्टी है जी। बाय बाय।